हेलो गाइस, राधे राधे, गुड आफ्टरनून। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। हम भी बहुत अच्छे हैं। हमारे मिनी ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। आज हमारे यहाँ का मौसम बहुत अच्छा हुआ पड़ा है। हम आप सबको दिखाएंगे पीछे वाला कैमरा बैक करके कि इसके यहाँ मौसम अच्छा हो गया, बारिश का मौसम हो गया। हमें कमेंट में ज़रूर करके बताना। हम पीछे वाला कैमरा करके अभी आप सबको दिखा रहे हैं यहाँ का मौसम कैसे हुआ पड़ा है। हम पीछे वाला कैमरा बैक कर दिए हैं। आप सब देख सकते हो यहाँ का मौसम कितना ख़राब हो पड़ा है। थोड़ी थोड़ी बारिश भी आ चुकी थी, फिलहाल अभी बारिश रुक गई है। फिर उसके बाद हम आपको सब कुछ आप सब देख ही लिए होंगे यहाँ का मौसम कितना ख़राब हुआ पड़ा है और बारिश भी आने वाली है फिर से। ठीक है, हमारा ब्लॉग आपको कैसा लगता है हम वहीं से अपना मिनी ब्लॉग समाप्त करते हैं। कमेंट में ज़रूर बताना आप सब। ठीक है, बाय बाय।